अगर आप भी फिश फार्मर हैं और इस बारिश के सीजन में अपनी फार्मिंग को नुकसान से बचाना चाहते हैं, तो इन बातों का जरूर ध्यान रखिए। पॉन्ड में ऑक्सीजन लेवल मेंटेन रखने के लिए एरेटर चलाइए और पीएच को रेगुलर चेक कीजिए। लगातार बारिश या घने बादल होने पर फीडिंग अवॉइड कीजिए, क्योंकि इस समय मछली कम फीड लेती है। सबसे जरूरी, पॉन्ड का वाटर लेवल कंट्रोल में रखिए और ओवरफ्लो बिल्कुल न होने दीजिए, वरना मछली बाहर निकल सकती है। थोड़ी सी सावधानी आपकी पूरी फार्मिंग को सुरक्षित रख सकती है।